कबूतर कौवा कौवी के घर में देखता है, उसे वहाँ दाना नजर नहीं आता, इसीलिए कबूतर डर जाता है। मैं तो आपको बताने आया था कि वो चोर जंगल में घूम रहा है। आप अपने घोंसले की हिफाजत करना, कौवा कौवी काले रंग का चोर है वो। भागो यहाँ से, बड़ा आया चोर का रंग बताने वाला, सफेद रंग का भी तो हो सकता है वो चोर। कबूतर गोरी कौवी के डर से वहाँ से चला जाता है। ऐसे ही रात भी हो जाती है। राजू कौवे को नींद नहीं आ रही थी। आज रात बड़ी चोरी करके क्यों ना मम्मा पापा को सरप्राइज दो। मैं आज रात तोते के घर जाता हूँ और उनके सारे अमरूद चुरा कर ले आता हूँ। ऐसा सोचते हुए राजू कौवा अपने घर से निकलता है। वो खिड़की से तोते के घर में देखता है। बबली तोता और हरियाली तोती सो रहे थे।